चाहे मेरे को बीच नदी में भी खड़ा होना पड़े अभी, तो मैं खड़े होकर मैं बनाऊंगा पक्का वीडियो। अच्छी जगह देखने के लिए ना थोड़ा संघर्ष भी करना पड़ता है, नदी में चढ़ाना पड़ रहा है। देखिए ये बहुत रही है अभी ना, मैं हमको उस झरने में ना पहुंचने के लिए बहुत से पड़ाव ना पार करने। तो सबसे पहले आप सभी को मेरा प्यार भरा नमस्कार। उम्मीद करता हूँ आप सभी स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। तो करते हैं आज के व्लॉग की शुरुआत है। तो मैंने सोचा यार आज क्यों ना एक हिडन वाटरफॉल है उसको एक्सप्लोर किया जाए, तो आपके लिए मैं वीडियो बना रहा हूँ। आप बने रहिए वीडियो में, वीडियो से कहीं मत जाइएगा। और जाने से पहले मैं आपको आज का मौसम दिखाना चाहता हूँ कि आज का मौसम है कैसा। मौसम देख के ही जाना पड़ता है। तो अभी तो फ़िलहाल धूप पड़ी हुई, मैं आपको दिखाता हूँ। बहुत ही खूबसूरत मौसम हो रहा है। तो आप देख सकते हैं आज का मौसम कितना प्यारा लग रहा है। ये देखिए नीला आसमान, एकदम नीले आसमान में सफ़ेद बादल। अभी तो फ़िलहाल बारिश के कोई आसार नहीं है। और ये आप हरे भरे पहाड़ देख सकते हैं कितने खूबसूरत लग रहे हैं। तो आपने मौसम भी देख लिया कितना प्यारा है। तो इस मौसम को में ना ट्रैवल करने का मज़ा ही कुछ हो रहा। तो चलिए चलते हैं अपने डेस्टिनेशन की ओर। मैं रोड में पहुंच चुका हूं और बाइक निकाल दी है मैंने। तो अब चलते हैं अपने डेस्टिनेशन की ओर। तो चलिए आज करते हैं मोटो व्लॉगिंग। तो ये है हाट। तो अभी मैं हाट पर पहुंचा हूँ। तो अब मैं हाट क्रॉस करके लगभग कुमाऊं स्पॉट पे पहुंचने वाला हूँ। अभी पहुंच रहा हूँ तिराहे पे। ये तिराहा है फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं इधर को धारचूला जाता है और हमने जाना है यहाँ को, इस और धारचूला नहीं जाना है, हमने जाना है इधर इस साइड को, जो हिडन वाटरफॉल है वो देखने के लिए। तो चलिए चलते हैं आगे की तरफ। तो मैं गोलगांव पहुँचा हूँ, जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पे ये गोलगांव है। और मैं आपको ना एक आपदा स्पॉट दिखाता हूँ। आप गोलगांव से कुछ आगे निकल के ना यहाँ पे एक आपदा स्पॉट है, बहुत ही भयंकर। यहाँ पे ना 2 साल पहले बहुत ही भयंकर आपदा आई हुई थी। अगर आपने वो व्लॉग नहीं देखा है तो आप मेरा चैनल पे जाके देख सकते हैं। और देख सकते हैं अभी यहाँ पे प्रोटेक्शन वर्क चल रहा है। और मैं आपको धारचूला भी दिखाऊंगा अभी कुछ देर में। ऊपर पहुँच के धारचूला का बढ़िया सा व्यू दिखाऊंगा। और आज का मौसम तो क्या ही बताएं, बहुत ही खूबसूरत है। ये है बैंड, बहुत ही ख़तरनाक वाला। और देख सकते हैं यहाँ पे ना रोड कटी हुई है ना ऊपर। तो देखिए ऊपर कितना भयंकर आ रखा है नीचे। अभी भवंडर दिखा आपको, भवंडर कितना खतरनाक घूम रहा था। यहाँ पे आप देख सकते हो वो ये क्या हो रहा है। अरे वाह, ये बहुत स्लीपरी भी होता है फ्रेंड्स ना, इधर तो देख सकते हैं ये। और यहाँ पे ये देखिए ये कैंटर कैसी दबी हुई है। ये स्पॉट बहुत ही डेंजरस स्पॉट है फ्रेंड्स। और यहाँ से आप व्यू देखिए, आप बहुत ही खूबसूरत नज़ारा दिखा रहा हूँ मैं आपको। आगे से मैं आपको धारचूला का व्यू दिखाने वाला हूँ, वैसे अच्छा दिखता है तो दिखाता हूँ मैं आपको। तो ये देखिए फ्रेंड्स धारचूला, ये जैसे ये सामने काली नदी के जो उस पार है वो नेपाल है। चलो फ्रेंड्स चलते हैं आगे की तरफ, तो लेट हो जाएगा। और यहाँ पे देखिए ये जेसीबी लगी हुई है, मतलब यहाँ पे कटिंग चल रही है अभी एनएच का ना, कटिंग चल रहा है। काफ़ी चौड़ा कर दिया है यार।
की हालत आप देख सकते हैं फ्रेंड्स। और इसी के नीचे ना खोतीला गांव है। मैं सुन रहा था कि यार रांची वाले रोड में भी कटिंग चल रही है कि ना, वो रोड भी बहुत ख़तरनाक रोड है जिस रोड में मैं जा रहा हूँ, पूरी ऑफ रोडिंग ही है। मेरे ब्लॉग अच्छे लगते हैं तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, और चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, और जो बगल में बेल आइकन है उस पर प्रेस करके ऑल पे सेट कर दें, तो कोई भी वीडियो मैं अपलोड करूँ आप तक पहुँच पाए। हमने उधर जाना है जहाँ पे जेसीबी लगी हुई है। अरे कैसे जाएंगे, फिर रोड सफाई कर रहे हैं शायद वहाँ पे ना। तो फ्रेंड्स हमारी रोड तो खुल चुकी है, जहाँ मैं जा रहा हूँ मतलब वहाँ की गाँव वाली रोड खुल चुकी है, तो मैं निकल पड़ा हूँ। मेरे को रांची की ओर जाना है, तो ऊपर वाली रोड खुल गई, तो इधर को नहीं जाऊँगा मैं, इधर को जाना है। तो फ्रेंड्स आपने देखा वहाँ पे रोड कटिंग हो रही थी, तो मैं ऊपर वाली लाइन पे आया। ऊपर वाली लाइन पे आना था मेरे को हिडन वाटरफॉल देखने के लिए। और जो नीचे देख रही है ये वाली जो लाइन है, यहाँ पे जो गाड़ियाँ रुकी हुई है, तो ये है तवा घाट वाली। यहाँ से आप आदि कैलाश, ओम पर्वत, कैलाश मानसरोवर और इधर दारमा वैली इस साइड को जा सकते हैं। कहने का मतलब है व्यास वैली और दारमा वैली वाली रोड है ये। मैं आया हूँ ऊपर राथे वाली रोड में, चलते हैं आगे की तरफ। ये देखिए तो रोड तो आप देख ही रहे हैं कितनी अच्छी रोड है। तो फुल ऑफ रोडिंग के मज़े लेते हुए फ्रेंड्स देख रहे हो, इतनी खतरनाक रोड है यार। ये देखिए यार, ये ऐसी रोड ना बहुत ख़तरनाक होती है, जो यहाँ पे ना कंकड़ दिख रहे हैं ना, कंकड़ में ड्राइव करना बहुत टफ हो जाता है, स्लिप करती है गाड़ी ना। और जिसमें आप ब्रेक लगाएंगे तो पक्का डन है आपका स्लिप होना, खासकर डाउन में। हाँ चढ़ाई में तो चलो उतनी दिक्कत नहीं होती है, लेकिन डाउन पे ना बहुत आफत आती है ऐसे में। बहुत टाइम बाद आ रहा हूँ आज, थोड़ा वो लग रहा है, मतलब अनकम्फर्ट टाइप का लग रहा है। रोड की हालत बहुत ख़तरनाक हो रखी है यार, कुछ भी बोलो। देखिए फ्रेंड्स, अच्छी जगह देखने के लिए ना थोड़ा संघर्ष भी करना पड़ता है, तो आप लोग वेट कीजिएगा। सामने का नज़ारा आप देख सकते हैं फ्रेंड्स। ये जो नीचे है ना, ये जो काली नदी के उस पार है ना, वो नेपाल का गांव है देखिए ये। और उसके बगल में ना जो एकदम जो नदी आ रही है ना, एकदम दूध जैसी नदी बह रही है, आप देख रहे होंगे इस गांव के जस्ट बगल में, नेपाल में देख सकते हैं। और एक बार यहाँ पे आपदा आई थी, जहाँ पे ये वाली नदी में बादल फटा था नेपाल वाले में, तो यहाँ पे ना पूरा ब्लॉक हो गया था, और यहाँ पे एक डैम बन गया था यहाँ पे। तो चलिए आगे की तरफ जाते हैं। और बहुत ही खूबसूरत नज़ारा सामने देख सकते हैं, और देख सकते हैं कितना खूबसूरत है। ऊपर राठी गांव है। अभी ना हमको उस झरने में ना पहुंचने के लिए बहुत से पड़ाव ना पार करने हैं। पड़ाव का मतलब है यार बहुत डेंजरस रोड है ना यार ये। देखिए अभी ये ऐसा लग रहा है कि इसके बाद रोड ही नहीं है, इसके बाद रोड ही नहीं ऐसा लग रहा था। तो देख सकते हैं आप, हमें वहाँ जाना है उधर वाटरफॉल, और वो वाटरफॉल अभी भी बहुत दूर है। आपको यहाँ से नज़दीक लग रहा होगा ना, तो बहुत दूर है। अब सामने से बहुत ही खूबसूरत लगता है वो देखिए। बीच में ऐसी रोड भी मिलेगी आपको। फाइनली मैं पहुंच चुका हूं हिडन वाटरफॉल में। आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये देखिए बहुत ही खूबसूरत दृश्य लग रहा है। तो ये है हिडन वाटरफॉल, आप देख सकते हैं काफ़ी खूबसूरत लग रहा है। अब हम इसके अंदर से जाएंगे, उधर उस पार जाएंगे, और फिर उस पार से आपको दिखाएंगे इसका खूबसूरत सा दृश्य। तो ये देखिए फ्रेंड्स, अब मैं जा रहा हूँ इसके अंदर से, तो आप बने रहिए वीडियो में।
इसके जो पत्थर है ना काफ़ी फिसलन हो रखा है, इसके अंदर का पत्थर ये देख सकते हैं। और यहाँ छोटे छोटे जो छींटे आ रहे हैं ना फ्रेंड्स, उसके मज़े ही कुछ और। अब मैं उस पार से दिखाऊंगा आपको। यहाँ पे फ़ोन भीग गया मेरा पूरा। गाड़ी यहाँ पे खड़ी कर लेता हूँ। मैं यहाँ ना आपको यही हिडन वाटरफॉल दिखाने के लिए आया था, ये देख सकते हैं। और आपको ये कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताओ। तो अगर आपको वीडियो पसंद आता तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, और चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। और अभी जाते समय मैं आपको ना एक स्पॉट दिखाना चाहता हूँ, बहुत ही भयंकर स्पॉट है। तो मैं आते समय वीडियो मेरी बंद हो चुकी थी वहाँ पे, तो बहुत टफ सिचुएशन हो गया था, तब वीडियो बना नहीं पाया। तो अभी मैं बनाने वाला हूँ, आप बने रहिए वीडियो में। तो चलिए चलते हैं। तो चलिए चलते हैं फ्रेंड्स, हम घर की तरफ जाते हैं, भूख भी लगी गई। तो फ्रेंड्स अगर आप यहाँ विजिट करना चाहते तो ज़रूर आइएगा, बहुत ही खूबसूरत वाटरफॉल है। ये है राथी वाटरफॉल, इसको राथी वाटरफॉल कहते हैं, और ये एक हिडन वाटरफॉल है। तो अभी मैं राथी वाटरफॉल के अंदर से जा रहा हूँ, आप देख सकते हैं। और यहाँ पे जो पत्थर है ना बहुत ही स्लीपरी है, ये देखिए। चलते हैं घर की तरफ, और मैं आपको दिखाना चाह रहा हूँ यार, वो वाला स्पॉट बहुत भयंकर था। वो वहाँ पे है, वो देखिए, वो ऊपर पे देख रहे हो एक फॉल, वो ऊपर भी है, वहीं से आ रहा है ये पानी। तो यहाँ पे बहुत भयंकर, 2-3 बार मेरी गाड़ी रुक गई थी यार यहाँ पे ना। तो उस टाइम पे मैं वीडियो बना नहीं पाया, पत्थर बहुत बड़े बड़े हैं यार। मतलब उस टाइम पे वीडियो बंद हो गई थी। तो अभी मैं पक्का बनाऊँगा वीडियो, चाहे मेरे को बीच नदी में भी खड़ा होना पड़े अभी, तो मैं खड़े होकर मैं बनाऊंगा पक्का वीडियो। तो पहुंचने वाला हूँ मैं वो वाली स्पॉट पे ना, बहुत ही ख़तरनाक स्पॉट है यार ये, दिखाता हूँ मैं आपको ना। वाह ये देखिए, यहाँ से आया था, अभी आते समय बहुत टफ हो गया था यहाँ पे। ये देखिए नदी है यार, नदी में चढ़ाना पड़ रहा है। देखिए ये बाप रे, ये यहाँ पे देखिए, यहाँ पे बह भी सकता है आदमी ना। देखा आपने। तो आगे अभी तो ज़्यादा टफ नहीं हुआ, लेकिन जाते समय बहुत आफत आई यार। जाते समय ऐसा लग रहा था ना, क्या बताऊँ मैं आपको, वो फीलिंग मैं आपको बता नहीं सकता हूँ, बहुत ख़तरनाक फीलिंग थी। बाइक में बहुत तगड़ी जान है, अभी भी 10 साल लगभग होने वाले हैं। तो फ्रेंड्स आई होप कि आपको वीडियो पसंद आएगा। अगर वीडियो आपको पसंद आया, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, और चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं हम आपको अब नए ब्लॉग में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय देवभूमि उत्तराखंड।